साउंड इफ़ेक्ट के बिना कॉमेडी वीडियो फीकी फीकी लगती है। इसलिए मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ एक वेबसाइट के बारे में जिसकी मदद से आप फ्री में साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड कर पाओगे। चलो दिखाता हूँ। वेबसाइट का नाम है माई इंस्टेंट्स। यहाँ पे बहुत सारी साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, देख सकते हो। मैं एक प्ले करके आपको सुनाता हूँ। सिंपली क्लिक करना है और यहाँ से डाउनलोड MP3 करने के बाद देख सकते हो हम डाउनलोड हो चुका है। अगर ये वीडियो आपकी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे ही वीडियो के साथ मैं आगे आपको मिलते रहूँगा।